दोस्तों मैं हूं हासिम बाजार, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल साथ। तो देख पा रहे हैं एक्सेस 125 है, BS6 वाला वर्जन। दोस्तों इसमें दिक्कत आ चुका है, इस साउंड कर रहा है गाड़ी। तो किस चीज़ का प्रॉब्लम है वो बताएंगे, गाड़ी को स्टार्ट करके आपको साउंड सुनाएंगे। तो इसमें दिक्कत किस तरह का है और कहाँ का साउंड है। तो इस तरह से चाबी को ऑन करेंगे और यहाँ पर जो है हमारा ऑन हो चुका है और यहाँ पर सेल्फ स्टार्ट मारेंगे। तो गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में है, दिख पा रहा होगा आपको। और इस तरह से हम आपको साउंड सुनाएंगे। यहाँ पर जो है आपको साउंड सुनाएंगे। तो साउंड सुनने में आप आ रहा होगा आपको, किट का साउंड आ रहा है। प्रॉपर तरह से आपको सामने से सुना दें। तो ये किट का साउंड आ रहा है दोस्तों। तो इसका जो है गियर रोलर का प्रॉब्लम है। रोलर जब कट जाता है स्कूटी में तो इस तरह से प्रॉब्लम आता है। तो इसमें जो है हम इस तरह से एक्सलेट करेंगे तो यहाँ पर साउंड आपको सुना दे। एक्सलेटर जब लेने के बाद दोस्तों इसका बेल्ट जो है लूज चलता है, क्योंकि जो रोलर कट जाता है, यहाँ साउंड सुन पा रहे होंगे आप। रोलर कट जाता है तो हमारा बेल्ट भी लूज चलने लगता है। चलने के कारण जो है हमारा बॉडी में टकराता है वो जो है हमारा चेम्बर के अंदर, और साउंड करता है हमारा बेल्ट को। तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम रहता है हमारा गियर रोलर का। इसमें किटकी का साउंड है, सुनने में आ रहा होगा आपको। तो दोस्तों इस तरह का दिक्कत है। यहाँ पर हम गाड़ी को ऑफ कर देते हैं। तो इस तरह का प्रॉब्लम है दोस्तों इसके अंदर। तो इसका जो है गियर रोलर का इशू है। तो इसको हम ओपन करेंगे। यहाँ पर ये जो हमारा क्लच ढक्कन है, ये कवर, इसको हम ओपन करेंगे। इसमें जो है 8 नंबर का बोल्ट, और सारा बोल्ट ओपन करके इसको बाहर ले लेते हैं। यहाँ पर जो है सारा बोल्ट हम खोल चुके हैं, और इस बोल्ट को ओपन करने से पहले जो यहाँ 10 नंबर का बोल्ट है उसको भी ओपन करना है, क्योंकि जो फिल्टर है हमारा इसी में अटैच रहता है। तो यहाँ पर जो है सारा बोल्ट हम खोल चुके हैं, और इस पैनल को जो है इस तरह से बाहर ले लेंगे। यहाँ पर हम लाइव बताएंगे आपको। ये जो है हमारा बेल्ट देख पा रहे हैं, इस तरह से लूज चलता है, और ये लूज चलने के कारण जो है यहाँ पर आपको निशान दिख पा रहा होगा। सामने से आपको दिखा दूँ, यहाँ पर प्रॉपर तरह से यहाँ पर दिख पा रहा होगा। पूरा तरह से इसमें निशान हो चुका है, क्योंकि बेल्ट जब हमारा लूज चलता है तो इसके अंदर वो टकराता है और साउंड करता है। तो यहाँ पर दिखा दे आपको, इस जगह पे 17 नंबर नट है। इसको ओपन करने के लिए दोस्तों एक्टिवा वगैरह हमारा रहता है, तो इस तरह का बोल्ट हम अटैच करके इस तरह से ओपन कर लेते हैं। पर इसमें कोई तरह का जुगाड़ नहीं। इसमें क्या करना है, इस तरह का 32 नंबर पाना लेंगे हम, और ये अंदर का जो हमारा रिचीट है किक वाला, उसको पकड़ेंगे। और यहाँ पर जो है 17 नंबर गोटी की मदद से इस तरह से पाना यहाँ पर अटैच कर देंगे, और 17 नंबर गोटी की मदद से इसको हम ओपन करेंगे इस तरह से। तो एकदम आसानी के साथ ये ओपन हो जाता है। इसमें कुछ लगाने से जो है तीर डैमेज होने का चांस रहता है। तो इस तरह से आसानी के साथ ये ओपन हो चुका है। देख पा रहे होंगे, आपको लाइव दिखाएंगे सारा कुछ। ये हमारा निकल चुका है, और ये हमारा रिचीट है, इसमें एक वाशर है। और यहाँ पर जो है इसको कंप्लीट हम निकाल देंगे यहाँ पर इस तरह से। और ये बेल्ट जो है इसको भी निकाल लेंगे। तो यहाँ पर जो है हमारा ये, इसको भी हम बाहर लेंगे। तो यहाँ सारा कुछ निकल चुका है। तो मेन जो प्रॉब्लम है इसको वो हम बताएंगे। यहाँ पर ये जो हमारा गियर रोलर है, यहाँ पर दिख पा रहा होगा, ये गियर रोलर जो है दोस्तों इस तरह से कट जाता है। यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको, ये साइड में कटा हुआ है, और यहाँ पर दिखा दे आपको, ये साइड में भी कटा हुआ है, और यहाँ भी कटा हुआ है। तो मामूली सा, ज़्यादा कट नहीं है, पर सारा जो रोलर है जितना है सारे में कटा हुआ है। यहाँ पर दिखा दे इस जगह पे, तो सारा रोलर जो है कट चुका है। और इसका जो हिस्सा है दोस्तों, ये चलते चलते ये ओरिजिनल रोलर है, कंपनी फिटिंग था, आज भी खुला है पहला टेप। तो दोस्तों इसी तरह का हम कंपनी का जो है इसका ओरिजिनल डालेंगे, तो ये रोलर जो है हम निकाल देंगे। ये क्या है, घूमते घूमते जो है इसका साइज़ भी है छोटा हो जाता है। छोटा होने के बाद इस तरह से ये आवाज़ करता है। तो दोस्तों हम इसमें नया रोलर डालेंगे। सुजुकी का जो है ओरिजिनल है ये, और इसको शोरूम से लाया गया है। यहाँ पर दिखा दे आपको गियर रोलर, ये हमारा कंपनी फिटिंग था, और ये जो है कोई इसमें बदलाव नहीं मिलेगा, कोई तरह का चेंजेस नहीं। तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है हम आपको बताएंगे। ये सब बारीकी से पकड़ना पड़ता है दोस्तों,
ये हमारा ओरिजिनल रोलर है, साइड से प्रॉपर कटता नहीं है क्योंकि ये घूमते रहता है, राउंड लेते रहता है। तो इसका रेंज बता दें यहाँ पर 600 रुपया है, दिख पा रहा होगा। तो 600 और ये 208 रुपया, कितना डिफरेंट है आप समझ सकते हैं। तो चीज़ में कितना फ़र्क रहता है वो आप समझ पा रहे होंगे इसका रेट का हिसाब से। तो दोस्तों ये ओरिजिनल वाला जो है इसमें हम लगाएंगे, इसको हम इस तरह से ओपन करके प्लास्टिक को फाड़ेंगे यहाँ पर, और पूरा 6 रोलर होता है, इस तरह से निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं। अब इसमें एक चीज़ और दिखाएंगे आपको, इस चीज़ में आपको ध्यान देना है। इस तरह से रोलर हमारा भाई लोग ओपन करते हैं, देखते हैं कि कटा हुआ कहीं कहीं है, एक बार बीच में स्क्रैच है, देख पा रहे हैं। पर इसका साइज़ जो है दोस्तों छोटा हो चुका है। यहाँ पर हम इसमें मैच कराएंगे आपको, तो यहाँ मालूम पड़ेगा आपको इसका जो बाहर का हिस्सा है और इसका अंदर जो है इतना ज़्यादा डिफरेंट हो जाता है। ये जो बाहर का हिस्सा है ये कट जाता है, तो ये पतला हो जाता है इसका साइज, तो ये प्रॉपर तरह से लूज चलता है तो आवाज़ करने लगता। तो ये हमारा नया वाला है, नया वाला इसमें फिटिंग करेंगे। तो यहाँ पर आपको बता दें इस तरह से जो है ये हमारा प्लेट है, और यहाँ भी हम चेक करेंगे, ये कटा नहीं है अभी प्रॉपर तरह से, और ये अभी चलेगा हमारा। तो इसको हम फिटिंग करेंगे दोस्तों, फिटिंग करना सबसे इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर जो है पुराना होने के बाद ये भी कटने का चांसेस रहता है। तो यहाँ पर जो है हल्का हल्का हम ग्रीस यूज करेंगे, थोड़ा थोड़ा मामूली सा, ज़्यादा नहीं देना है, हल्का सा, क्योंकि इसका आवाज़ का जो साउंड का इशू रहता है वो नहीं होगा। ज़्यादा ग्रीस दीजिएगा तो यहाँ पर मिट्टी भी इसमें खींच लेगा। इस तरह हल्का हल्का लगाना है, और ये जो रोलर है एक साइड करके लगाना है सीधा। तो ये जो हमारा इस तरह से रहता है यहाँ पर, और इस तरह से चलता है। तो ये जो रोलर है इस तरह से हम डालेंगे यहाँ पर, जितना भी ये हिस्सा है हमारा एक साइड किया जाएगा इस तरह से। इस तरह से इसको हम प्रॉपर तरह से सारा रोलर को बैठाएंगे एक साइड करके यहाँ पर। तो ये देख पा रहे हैं ये हमारा बैठ चुका है। और ये जो हमारा प्लेट है, तो प्लेट के ऊपर जो है सबसे पहला जो है ये हमारा प्लास्टिक का जो बूस होता है इसको लगाना है इस तरह से यहाँ पर। यहाँ पर जो है इस तरह से लगाना है इसको। ये दिख पा रहा होगा ये हमारा बैठ चुका है, और इसमें जो है आराम के साथ हम इसको बैठा देंगे इस तरह। और इस तरह से लगाने के बाद जो इसको हम चेक करेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं कोई तरह का साउंड नहीं है इसमें, क्योंकि ये नया रोलर लगा है, प्रॉपर तरह से हमारा दोनों में अटैच हो रहा है। इस तरह से होने के बाद दोस्तों ये बूस है हमारा, देख पा रहे हैं। ये बूस को जो है इस तरह से हम इसके अंदर अटैच करेंगे, और इसको कंप्लीट जो है यहाँ पर अंदर की ओर बैठाएंगे इस तरह से। तो इसमें पीछे की ओर खांचा रहता है, थोड़ा सा बैठाने में टफ है, तो थोड़ा सा इस तरह से घुमा घुमा के लेना पड़ेगा। और इस तरह से ये हमारा यहाँ पर देख पा रहे हैं बैठ चुका है। ये बूस को पूरा तरह से अंदर ले लेंगे, ये हमारा बैठ चुका है प्रॉपर तरह से। और इस बेल्ट को जो है इसको हम इसके ऊपर ले लेंगे इस तरह। तो बेल्ट को थोड़ा सा लूज कर लें यहाँ से इस तरह से, और ये बूस के ऊपर जो है इसको अटैच करना है इस तरह से। तो यहाँ पर देख पा रहे हो चुका है, और इसको जो है कंप्लीट हम लगाएंगे यहाँ पर जो है इस तरह से इसको लगा लेंगे, देख पा रहे हो। उसके बाद जो है ये पंखा हमारा है, इसको भी लगाएंगे इसी तरह से यहाँ पर। उसके बाद जो है ये हमारा की रिसीट है, इस रिसीट को इसमें अटैच करना है इस तरह से। बाद एक वाशर जो है इस तरह से अटैच करेंगे यहाँ पर, और ये हमारा 17 नंबर नट है। तो नट को इस तरह से लगा लेंगे प्रॉपर तरह से। तो कोई टफ नहीं है दोस्तों, आसानी के साथ सारा काम हो जाता है यहाँ पर। तो इस तरह से हम प्रॉपर तरह से इसको टाइट करेंगे। टाइट करने के लिए सेम प्रोसेस है, यहाँ पर पाना को लगाएंगे हम, और ये 17 नंबर गोटी से जो है इसको हम टाइट करेंगे इस तरह से। तो इस तरह से जो है प्रॉपर हमारा टाइट हो जाता है। तो यहाँ पर नीचे लगा लेंगे पाना को, इसको फुल टाइट मारें। तो ये हमारा जो है पूरा टाइट हो चुका है, यहाँ पर देख पा रहे हैं। और इसको हम इस तरह से फिराएंगे एक दो राउंड, और देखेंगे बेल्ट हमारा किस हिसाब में है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं बेल्ट हमारा टाइट है, और गाड़ी स्टार्ट होगा तो प्रॉपर तरह से ये टाइट हो जाएगा। तो ये हमारा लग चुका है दोस्तों। अब जो है इस ढक्कन को हम लगा लेते हैं, लगाने के बाद आगे का आपको बता दें। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं मुकम्मल तरह से हम सारा बोल्ट लगा चुके हैं। एक्स्ट्रा का 2-10 नंबर बोल्ट होता है उसको भी हम लगा चुके हैं। तो यहाँ पर जो है गाड़ी को डायरेक्टली स्टार्ट करेंगे और आपको बताएंगे। तो यहाँ पर हम गाड़ी को
स्टार्ट कर लेते हैं, साउंड आपको यहीं से सुनाएंगे। तो गाड़ी को यहाँ पर हम चाबी ऑन करेंगे और इस तरह से, और यहाँ पर गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में है और अब साउंड सुना दें आपको। एकदम स्मूथली हो गया दोस्तों, कोई तरह का इसमें साउंड नहीं रहा। सुन पा रहे होंगे, गाड़ी को थोड़ा सा रेस करेंगे और साउंड सुनाएंगे आपको, देख पा रहे हैं एकदम मीठा साउंड हो गया। थोड़ा सा रेस करेंगे, आपको बताएंगे प्रॉपर तरह से। तो प्रॉपर तरह से इसका साउंड प्रॉब्लम था, जो भी था सारा ख़त्म हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से दिक्कत आ जाता है हमारा स्कूटी में। चाबी को यहाँ पर गाड़ी को ऑफ कर लेते हैं, इस तरह से दिक्कत आ जाता है स्कूटी के अंदर। तो दोस्तों ज़्यादातर जो है रोलर का प्रॉब्लम आता है, तो इस तरह से दिक्कत इसके अंदर आ चुका था। तो यहाँ पर हम गाड़ी दिखा दें कितना चला हुआ है। इस तरह से चाबी को ऑन करेंगे और यहाँ पर बताएंगे आपको। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा 11,478 किलोमीटर चल चुका है। तो दोस्तों इतना चलने के बाद जो है वो अपना प्रॉब्लम आ ही जाता है इस तरह से। तो दोस्तों इस तरह से जो है हमारा प्रॉब्लम सोल्व हो चुका है। तो इस तरह से हम टेक्निकल वीडियो डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन को ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक के वीडियो यहीं करते हैं एंड।